हेलो फ्रेंड्स, अभी हम हैं घर पे। आज करेंगे सफाई घर की। कोई सफाई करने के लिए वैक्यूम क्लीनर मंगवाया था, वो आ चुका है। उससे देखते हैं क्या रिजल्ट है उसका। अमेजोन बेसिक्स, तो देखते हैं उससे कैसी सफाई होगी। मशीन की अनबॉक्सिंग हो चुकी है। ये माता श्री मम्मी जी की डिमांड पे मंगाई है हैं। अमेजोन बेसिक्स अनबॉक्सिंग मेरे आने से, घर पे आने से पहले ही कर दी थी। ये है मशीन, सफाई चल रही है यहाँ की ड्राइंग रूम की। इससे ड्राइव वैक्यूम भी कर सकते हैं और बैट गीला भी कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन है। ये भी है, काफी साफ हो जाता है। वैसे इसका आपको दिखा रहे हैं रिजल्ट अभी ओपन करके, कितनी डस्ट है इसमें भी। आए कुछ नहीं होता पापा, आए थोड़ी होता है कुछ। आ देखो, ये बहुत हैवी है उठाने में। इसके अंदर देखिए, ये वाइट था बिल्कुल, जो ब्लोर सा है, इसके अंदर डस्ट ही डस्ट इकट्ठी हो गई है। देखिए सोफे से इतना कचरा निकला है, ये कितना हानिकारक है। इसमें कितने कीटाणु हो गए, अब आप खुद ही देख सकते हैं। ये देखिए इसका सिस्टम, इसके अंदर रेता कितना है, डस्टी डस्ट है। बाबा पंखा तो बंद कर दो, पंखा बंद कर दो, पंखा ना छोड़ो। ये देखिए ब्रश से अभी पहले इसको थोड़ा साफ कर, पंखा बंद कर दो, पंखा बंद कर दो, मिट्टी उड़ी नहीं है। बाहर जा करो। ये देखिए इसको, देखिए कितना फिल्टर में रहता है। स्कूटी भी बैठो लगा मिट्टी सी वाली ना अपनी गल है, बटन ऊपरों तो चलदा ही है। गर्म हवा निकल रही है, तो बहुत ज्यादा है। गर्म हवा बहुत निकल रही है। आकड़ा ब्रश सीगा, ये ब्रश था सोफे के लिए और ये जाली के लिए। ये जाली साफ होगी इससे। रात हो चुकी है, अभी हम कर रहे हैं डिनर में सिंपल चपाती, दाल, थोड़ी सी सब्जी, थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा पापड़। रूटीन में ऐसे ही बनता है। थोड़ा सा पापड़ नहीं कहा जाता, पापड़ देख लो, ज़्यादा पापड़ है कहते। तो खा रहे हैं खाना। तो आपका ब्लॉग तो अच्छा बनेगा जब मेरा नाम बताओगे अच्छे और से। ये हमारे हैं रियांश साहब, पप्पी जी हमारे। तो भी मैंने तो खाना खा ली, मैंने खाना नहीं खाया। इन्होंने तो खाना पता नहीं कहते खाया कि नहीं खाया। चलो अब हम करते हैं डिनर। पीछे लाए थे और वो लाए थे एक फ्रूटी। तो जब भी डिनर कर रहे हैं, इनको मिली है चपाती, बहुत सारी मिल जाती है। चलो करता हूँ बाद में, ठीक है। तो भी आपको